हाय गाइस, वेलकम बैक टू वंस अगेन। एंड इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड के बारे में। ब्रीथ साउंड मतलब कि रेस्पिरेटरी साउंड, जो फेफड़ों की आवाज़ है, जो स्टेथोस्कोप से डॉक्टर सुनते हैं। ऐसे अलग अलग हिस्सों पे, सीने के ऊपर, ऐसे पीछे की ओर, ऐसे अलग अलग हिस्सों के ऊपर जो स्टेथोस्कोप रख के जो आवाज़ सुनते हैं, श्वसन तंत्र की आवाज़ सुनते हैं, तो उसको बोलते हैं ब्रीथ साउंड। तो देखो, नॉर्मली 4 प्रकार के ब्रीथ साउंड रहते हैं, जिसमें देखें तो ट्रेकियल, ब्रोंकियल, ब्रोंकोवेसिकुलर और वेसिकुलर। जिसमें से बात करें तो ट्रेकियल, तो ये जो आवाज़ है वो यहाँ पे जब स्टेथोस्कोप डॉक्टर है वो जो श्वसन नलिका हमारी रहती है, जो ट्रेकिया रहती है, उसके ऊपर रखते हैं, तो उसमें यहाँ पे ऐसा साउंड आता है जहाँ पे क्या रहता है कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों सेम रहते हैं। इंस्पायरेशन मतलब कि यहाँ पे जो हवा खींचता है मरीज, और जो बाहर निकलता है उसको बोलते हैं यहाँ पे एक्सपायरेशन। तो ये दोनों ही यहाँ पे उसकी जो लेंथ रहती है, मतलब कि सांस अंदर खींचना और बाहर फेंकना, तो इन दोनों की लेंथ रहती है वो इक्वल रहती है, यहाँ पे समान रहती है। तो यहाँ पे आप सुन सकते हो ऐसी रहती है ट्रेकियल साउंड। दूसरा नॉर्मल लंग साउंड है यहाँ पे ब्रोंकियल साउंड। तो यहाँ पे ब्रोंकियल साउंड में क्या रहता है कि इंस्पायरेशन रहता है वो यहाँ पे शॉर्ट रहता है एक्सपायरेशन से, मतलब कि जो मरीज सांस खींचता है वो उसका जो समय है वो कम रहता है यहाँ पे सांस जो बाहर निकलता है उससे। यहाँ पे इन दोनों साउंड के बीच में, मतलब कि सांस अंदर खींचना और बाहर निकलना के बीच में गैप रहता है। तो जो ब्रोंकियल साउंड रहता है वो यहाँ पे एबोक्लेविकल और मेनुब्रियम स्टर्नम रहता है, मतलब कि यहाँ पे सीने के बीच वाला ये वाला हड्डी रहता है, इसको बोलते हैं स्टर्नम। और यहाँ पे क्लेविकल मतलब कि हंसली का हड्डी रहता है, इसके ऊपर, क्लेविकल के ऊपर ऐसे सुनते हैं ब्रोंकियल साउंड सुनने को मिलता है। आगे का नॉर्मल साउंड है यहाँ पे वेसिकुलर साउंड। तो यहाँ पे क्या रहता है कि दोनों साउंड के बीच में, मतलब कि मरीज जो सांस लेता है और बाहर निकलता है, इनके बीच में कोई गैप नहीं रहता। और यहाँ पे जो सांस खींचता है, मतलब कि इंस्पायरेशन, ये ज़्यादा होता है एक्सपायरेशन से, सांस छोड़ने से ज़्यादा रहता है इसका समय। ये जो साउंड है हमें जो फेफड़े का एरिया रहता है वहाँ पे सुनने को मिलता है, और बॉटम ऑफ द लंग मतलब कि फेफड़े के निचले हिस्से पे यहाँ पे ये सुनने को मिलता है। चौथा नॉर्मल ब्रीथ साउंड रहता है यहाँ पे ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड। इसमें भी यहाँ पे गैप नहीं होता, और यहाँ पे ये देखे तो जो इंस्पायरेशन रहता है, मतलब कि सांस अंदर लेता है वो, यहाँ पे एक्सपायरेशन जो सांस छोड़ता है बाहरी ओर, तो उससे यहाँ पे ये ज़्यादा होता है, इंस्पायरेशन है वो। और यहाँ पे ये लाउडर देन वेसिकुलर जो इंस्पायरेशन था, हमने आगे बोला वेसिकुलर साउंड में, तो उसका जो सांस लेने का पैटर्न था उससे यहाँ पे ये लाउडर होता है। और ये यहाँ पे किस लोकेशन के ऊपर हमें सुनने को मिलता है, तो ये पेरिस्टर्नल, जो स्टर्नल हड्डी रहता है उसके आसपास के एरिया पे, और इंटरस्कैपुलर जो पीठ का एक हड्डी रहता है, स्कैपुला बोन जिसे बोलते हैं, स्कैपुला हड्डी रहता है, तो उसके ऊपर के हिस्से पे यहाँ पे सुनने को मिलता है ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड। ये थे यहाँ पे नॉर्मल ब्रीथ साउंड। अब बात करते हैं यहाँ पे एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड के बारे में। तो इसमें बात करें तो पहला आता है क्रैकल साउंड, जिसको यहाँ पे रेल्स साउंड भी बोलते हैं या फिर क्रेपिटेशन साउंड भी बोलते हैं। क्रैकल साउंड है, रेल्स साउंड है, वो यहाँ पे किस कंडीशन में देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप मान लो कि कोई नली है, उसके अंदर ऐसे फ्लूइड भरा है या मवाद भरा है या फिर श्लेष्म भरा है, म्यूकस भरा है, ऐसे चिपचिपा पदार्थ भरा है, तो उससे जब एयर निकलता है, उससे जब हवा निकलता है, तो उसका जो कैसा साउंड रहता है उसको बोलते हैं यहाँ पे क्रैकल साउंड। जो क्रैकल साउंड है इसके 2 प्रकार रहते हैं, एक होता है कोर्स क्रैकल साउंड और दूसरा रहता है फाइन क्रैकल साउंड। यहाँ पे कोर्स साउंड जो है वो लो पिच रहता है और मॉइस्ट, मतलब कि ऐसे भीगा हुआ बबलिंग साउंड, ऐसे बुलबुले रहते हैं, ऐसे साउंड आता है जो कोर्स क्रैकल साउंड रहता है उसमें। तो ये यहाँ पे पल्मोनरी इडिमा की कंडीशन रहती है, ब्रोंकाइटिस की कंडीशन रहती है। यहाँ पे पल्मोनरी इडिमा मतलब कि फेफड़ों के अंदर ऐसे प्रवाही बढ़ जाता है, वो अलग अलग कंडीशन की वजह से रह सकता है। और आगे बात करें तो यहाँ पे ब्रोंकाइटिस जो श्वसन नलिका की सूजन की कंडीशन में यहाँ पे ऐसे कोर्स क्रैकल साउंड देखने को मिलता है। तो कोर्स क्रैकल साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है।
यहाँ पे बात करें तो जो क्रैकल साउंड है उसका दूसरा प्रकार रहता है फाइन क्रैकल साउंड। तो ये जो साउंड है वो कैसा रहता है, तो यहाँ पे ये जैसे लकड़ी जलती है तो कैसा साउंड आता है, तो वैसा साउंड रहता है, उसको बोलते हैं फाइन क्रैकल साउंड। जैसे हेयर को रब करते हैं हम हमारे कानों के नज़दीक लाके फिर हेयर को ऐसे रब करते हैं तो ऐसा साउंड आता है, तो उसको बोलते हैं फाइन क्रैकल साउंड। तो ये किस किस कंडीशन में सुनने को मिलता है, तो ये कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की कंडीशन है, जहाँ पे हमारा हृदय है, हार्ट है, वो खून को अच्छे से पंप नहीं कर पाता उस कंडीशन में। उसके अलावा देखें तो यहाँ पे पल्मोनरी फाइब्रोसिस का कंडीशन रहता है, जहाँ पे क्या रहता है कि फेफड़ों की कोशिका वो डैमेज होना, उसमें स्कार टिश्यूज बन जाती है, वो ऐसे थिक बन जाती है और ऐसे स्टिप बन जाती है, ऐसे अकड़ जाती है, तो उस कंडीशन को बोलते हैं पल्मोनरी फाइब्रोसिस। तो इन कंडीशनों में यहाँ पे फाइन क्रैकल साउंड सुनाई पड़ता है। ये जो साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। क्रैकल साउंड है वो यहाँ पे फेफड़ों के निचले हिस्से में ज्यादातर सुनाई पड़ता है। आगे का एबनॉर्मल साउंड है यहाँ पे व्हीज साउंड, जो कि यहाँ पे हाई पिच रहता है और ऐसे म्यूजिकल साउंड रहता है। ये किस कंडीशन में सुनाई पड़ता है, तो जहाँ पे एयरवे कंस्ट्रिक्शन है, मतलब कि जो श्वसन मार्ग है वो ऐसे संकीर्ण बन गया है, मार्ग है संकुचित बन जाता है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे व्हीजिंग साउंड सुनने को मिलता है। तो ये अस्थमा की कंडीशन है। देन सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, लंबे समय की बीमारी है। आगे बात करें तो यहाँ पे रहता है ब्रोंकाइटिस का कंडीशन है, मतलब कि श्वसन नलिका की सूजन की कंडीशन है। तो इनमें यहाँ पे देखने को मिलता है व्हीज साउंड। व्हीज साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। आगे का एबनॉर्मल साउंड है यहाँ पे रोंकाइस साउंड। तो ये जो साउंड है ये लो पिच रहता है और यहाँ पे ये स्नोरिंग, मतलब कि ऐसे खर्राटे जैसी आवाजें आती है, तो मरीज सांस को बाहर निकलता है उस समय ये ज्यादा सुनाई पड़ता है। यहाँ पे ये किस कंडीशन में सुनाई पड़ता है, तो जब हवा है, एयर है, वो पासिंग होता है यहाँ पे नैरो जो रास्ता है, नैरो पाथवे है, मार्ग है, तो वहाँ से पसार होता है, जो कि यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्टेड है किसी सीक्रेशन की वजह से, कोई प्रवाही की वजह से, या फिर ट्यूमर की वजह से, या फिर उस रास्ते की सूजन की कंडीशन की वजह से, और उसमें से जब एयर पास होता है तो ऐसा साउंड सुनाई पड़ता है, जिसको बोलते हैं यहाँ पर रोंकाइस साउंड। और ये ब्रोंकाइटिस की कंडीशन है, मतलब कि श्वसन नलिका की सूजन की कंडीशन, न्यूमोनिया की कंडीशन रहती है, जो कि फेफड़ों की इन्फेक्शन की कंडीशन है। रोंकाइस साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। आगे का एबनॉर्मल साउंड है यहाँ पे स्ट्रीडर साउंड, जो कि हाई पिच रहता है, विस्लिंग साउंड रहता है, ऐसे म्यूजिकल साउंड रहता है, और गास्पिंग साउंड है, हर्ष साउंड है। ये किन किन कंडीशनों में सुनाई पड़ता है, तो यहाँ पे ये जो पर्दा रहता है इपिग्लॉटिस जिसको बोलते हैं, जहाँ पे ये जो खाने को यहाँ पे हमारी जो श्वसन नलिका है उसमें जाने से रोकता है, तो उसको बोलते हैं इपिग्लॉटिस। तो इस वाले लीड का सूजन की कंडीशन, मतलब कि इस वाले पर्दे का सूजन का कंडीशन जिसको बोलते हैं इपिग्लोटाइटिस, तो इस कंडीशन की वजह से यहाँ पे स्ट्रीडर साउंड सुनाई पड़ता है। उसके अलावा देखें तो एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब कि श्वसन मार्ग का कहीं पे रुकावट है तो उसकी वजह से भी सुनाई पड़ता है। आगे बात करें तो यहाँ पे क्रूप डिसीज आता है, जो कि अपर एयरवे इन्फेक्शन है, मतलब कि श्वसन तंत्र का ऊपर का जो हिस्सा है, ऊपर का जो तंत्र है उसका इन्फेक्शन का कंडीशन रहता है क्रूप में, तो उसमें यहाँ पे ये वाला साउंड सुनाई पड़ता है। स्ट्रीडर साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। आगे का एबनॉर्मल साउंड है यहाँ पे प्लूरल रब। तो ये जो यहाँ पे प्लूरा, मतलब कि यहाँ पे जो फेफड़े के ऊपर की ऐसे दो परतें रहती है जिनको बोलते हैं यहाँ पे प्लूरा, जहाँ पे पैराइटल प्लूरा रहता है और यहाँ पे नीचे का जो रहता है उसको बोलते हैं विसेरल प्लूरा। इन दोनों का इन्फेक्शन का कंडीशन, वो ऐसे सूज जाते हैं और एक दूसरे के ऊपर ऐसे रब होते हैं, एक दूसरे के ऊपर ऐसे घिसते हैं, तो उसकी वजह से जो साउंड निकलता है उसको बोलते हैं प्लूरल रब। ये टीबी का कंडीशन है, ट्यूबरकुलोसिस का कंडीशन है। उसके अलावा देखिए तो न्यूमोनिया की कंडीशन में ऐसा साउंड सुनाई पड़ता है और ये कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। तो ये थे यहाँ पे नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड। आई होप आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा। थैंक यू।